एक बार मुनमुन चिड़िया अपने बच्चों के साथ बेडरूम में आराम कर रही थी। तभी खिड़की से खतरनाक भूतनी आई। वाह वाह वाह, मैं तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को खा जाऊंगी और आराम से सो जाऊंगी। डर के मारे मुनमुन ने अपना जादुई चिराग निकाला और उसे घिसने लगी। बोलो मुनमुन, क्यों बुलाया मुझे? तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? जिन भाई, ये भूतनी मुझे और मेरे बच्चों को खाने वाली है, हमें बचाओ। तुम यहाँ से भाग जाओ वरना मैं तुम्हारा बुरा हाल करूँगा। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि भूतनी के साथ क्या हुआ तो कमेंट कीजिए।